इस वड़ा पाव वाली लड़की को आपने जरूर कहीं ना कहीं तो देखा होगा, जिसके पास वड़ा पाव के लिए 5-5 लाइन लगती है और ये भीड़ को संभाल भी नहीं पाती, फिर भी ये शॉप क्यों नहीं ले लेती। इससे जो बरकत है ना, मुझे नहीं लगता वो रेस्टोरेंट से भी होगी। अभी इनका वड़ा पाव 50 रुपए का है, जिसमें 60% मतलब कि 30 रुपए से ज्यादा का इनका प्रॉफिट होता है। और यहीं अगर ये आज अपनी शॉप खोल लेती है तो लोकेशन चेंज की वजह से इनके 50% कस्टमर्स कम हो जाएंगे और इन्हें अपने 50 रुपए के वड़ा पाव का प्राइस को बढ़ाकर 70 रुपए तक करना पड़ेगा, क्योंकि पीतमपुरा में एवरेज शॉप का किराया 30,000 से 50,000 तक है और स्टाफ मैनेजमेंट के नाम पे अगर वो 2 लड़के भी रखती है तो उनकी 30,000 कॉस्ट होती है और बाकी कुछ एक्स्ट्रा खर्चे तो होते ही हैं। जितना इनका प्रॉफिट एक ठेले से हो रहा था उतना शॉप से नहीं हो पाएगा और ऐसे ही कितने सारे ठेले वाले हैं जो शॉप वालों से ज्यादा कमाते हैं, फिर भी वो कभी भी शॉप नहीं खरीदते हैं।